हेलो एवरीवन। आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मेडिकल डिवाइस के बारे में बात करेंगे जिसको बोला जाता है मैकेनिकल वेंटिलेशन। तो ये जो आपको डिवाइस दिख रहा है ये मैकेनिकल वेंटिलेशन होता है। आमतौर पर इस डिवाइस को हम वेंटिलेटर भी बोलते हैं। ऐसे पेशेंट जो खुद से सांस नहीं ले पाते या क्रिटिकली इल होते हैं या जिनके लंग्स में बहुत ख़राबी होती है, जो प्रॉपर वेंटिलेट नहीं हो पाते, ऑक्सीजन सपोर्ट नहीं ले पाते, तो ऐसे पेशेंट को हम वेंटिलेटर में रखते हैं। या स्ट्रोक का पेशेंट है, अनकॉन्शियस पेशेंट है जिसका जीसीएस लेवल जो है बहुत ज़्यादा डाउन है, तब उन पेशेंट को हम वेंटिलेटर मशीन में रेस्पिरेशन देते हैं या ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। जब वेंटिलेटर की बात करेंगे तो ये हमारा जो मशीन दिख रहा है ये वेंटिलेटर होता है। ये नीचे वाला जो है ये कंप्रेसर होता है। इसके पार्ट्स के बारे में बात करेंगे तो ये इसका मॉनिटर होता है जिससे हम सारी चीज़ों को रेगुलेट करते हैं। और ये एक हमको दिख रहा है जिससे हम सर्किट जो होता है वेंटिलेटर का उसको यहाँ पे हम कनेक्ट करके पेशेंट से कनेक्ट करते हैं। अगर इसके ऑन करने को बात करें कैसे इसको ऑन करना है, तो ये इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिक सप्लाई से चलता है। तो यहाँ पे पीछे में देख सकते हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रिक सप्लाई है और इसको ऑक्सीजन सप्लाई के लिए एक पीछे में ये वाइट कलर का जो आपको ट्यूब दिख रहा है, इसमें ऑक्सीजन से ये डायरेक्ट यहाँ से कनेक्टेड होती है और ये जो ऑक्सीजन सप्लाई है यहाँ से इसमें आता है। अब इसको बात करें ऑन कैसे करना है, ये जो मशीन है उसको ऑपरेट करना कैसे है। तो सबसे पहले हम इसको ऑन करने के लिए यहाँ नीचे में एक स्विच होता है ऑन ऑफ के लिए, इसको हम जब ऑन करते हैं, ठीक है, इसको जब ऑन करेंगे तो हमको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम जो नीचे वाला जो स्विच है उसको ऑन करेंगे, उसके बाद मशीन में हमको कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। इसमें हमको एयर फॉल दिखा रहा है क्योंकि हमने कंप्रेसर जो है ऑन नहीं किया है। उसके बाद हम यहाँ से जो कंप्रेसर का स्विच है उसको क्लिक करेंगे तो ये कंप्रेसर जो है ऑन हो गया। ठीक, अब जैसे ही कंप्रेसर ऑन होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको बहुत सारे पैरामीटर्स दिखाई देंगे। ठीक, जहाँ पे ये कैलिब्रेट हो रहा है मशीन। अब जब हमको इसको मोड सिलेक्ट करना होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, कि ये मोड दिखाई दे रहा है। यहाँ पे FiO2 है, फिक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, और पिप होता है। ठीक है, बात करें अगर हम मोड की, तो वेंटिलेटर में बहुत सारे मोड होते हैं, जैसे कि हम इसमें देख सकते हैं। हमको जिस भी मोड को सिलेक्ट करना है यहाँ पे मोड पे लाएंगे, ऐसा ये मोड में जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे मोड्स हमको दिखाई देते हैं। ठीक है, पेशेंट के अकॉर्डिंग मान लो हमको PRBC मोड सिलेक्ट करना है तो ऐसे यहाँ पे लाएंगे और ये यहाँ से हम एक्सेप्ट करेंगे। इस टाइप से हम इसको सेट करते हैं अपने हिसाब से, पेशेंट के अकॉर्डिंग हम ये जो मशीन है उसको सेट करते हैं।